देखिए, पीछे देखिए। What's your name? चंदन। आर्यन। ये रैपिड रीड करूंगा, फिर आपके पास दूंगा, खुद ही बनाना, ठीक है? मैक्सिमम 7-8 फीट, मिनिमम 2 फीट तक। आप कुछ बोलिए। आपका नाम क्या है? ये आपकी मर्जी है, कहीं भी डालिए। अब जाइए 4 किलोमीटर। ये जी कलोगी आता है मैप में, कलोगी गाँव। वो वाला रूट भी जाता है? ये बाईपास, ये 4 लाइन है, कीर्तपुर टू मनाली। मनाली सीधा पीछे बैक में। चप्पू चला लो, मजा आएगा। डरने की कोई बात नहीं है, कुछ नहीं होता। पाँव लॉक रखना बस। ये लो। ऐसे नहीं, ऐसे नहीं, वो कैसे करे, वैसे बैठो।
आगे आएगा ब्लेंड पानी वहाँ से बोलूँगा मैं वहाँ से। किलोमीटर में 1 घंटे से ज़्यादा लगता है। इसका है 1200 पर हेड।
बैठो साइड में।